हेलो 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 हेलो। हेलो, नमस्कार। मैं हूँ देव कुमार मलिक, DK मलिक। गोवा फ्लाइंग क्लब में आपका स्वागत है। इमरजेंसी सेवाओं में आपकी हेल्प के लिए मैं 24 घंटे तत्पर हूँ यहाँ। अरे इमरजेंसी में किस कछुए को बिठा के रखा है यार, कितना स्लो है यार। नहीं, आप मुझे ये बताइए कि आपकी प्रॉब्लम क्या है। अरे हम एक प्राइवेट हवाई जहाज में हैं, इसका पायलट बेहोश हो चुका है, हम क्या करें? अरे तो भाई फिर प्लेन कौन उड़ा रहा है? मैं उड़ा रहा हूँ। बमन बमन। हाँ तो बमन बमन। मेरा नाम एक बार बमन है। हाँ तो एक बार बमन। आपने इससे पहले कभी प्लेन उड़ाया है? अरे इसने मक्खी तक नहीं उड़ाई आज तक। आप प्लेन को नीचे उतारने के बारे में बताइए ना। अरे तो देखिए, क्या है कि प्लेन लैंड कराने से पहले हमें प्लेन उड़ाने के बारे में जानना चाहिए, और उड़ाने से पहले हमें प्लेन के बारे में जानना चाहिए। तो क्या है कि इस वक्त जिस प्लेन में आप सफर कर रहे हैं वो 2084 किलो और 300 ग्राम का है। ईस्टर्न टेक्नोलॉजी, 2 प्रोपेलर और 2 पायलट कंट्रोल वाला एक प्राइवेट प्लेन है। 2 इंजन, 2 फैन और पहिए 3। अरे नीचे कैसे उतरे? उतरने के लिए 2 द्वार पीछे और एक इमरजेंसी द्वार कॉकपिट में है। और कुल मिलाकर बात यह है कि यही है। हमें अंकल को बचाना चाहिए। अरे मगर वो हमारा ड्राइवर भी नहीं है, तो क्या हुआ? वो हमारी वजह से प्रॉब्लम में पड़े। मगर हम तुम्हारी बात क्यों माने? क्योंकि मेरे पास सारी चॉकलेट्स है, तो बचाना पड़ेगा। चलो चलो।